first two, three are case study based questions. Otherwise, in your exam, you will have five questions based on case study passage. Okay, listen to the pattern of your paper. It will be exactly on the same lines as 10th class CBSE sample paper. 10th class ka CBSE sample paper jo release hua hai, bilkul same pattern 9th ka bhi hoga. Term 1 mein bhi hoga, in exams mein bhi hoga. Right? So there will be 50 questions in total. 50 questions honge, and we will be converting that to 40 afterwards. Okay, each MCQ will be a 1 mark. So 50 marks ka ho gaya aapka. But aapke hame record chahiye 40 ka. So we'll be converting that 50 into 40 ultimately. Baad mein hum usko convert kar lenge 50 ko 40. Theek hai? So you have 14 marks of physics, 16 marks of chemistry and 11 marks of biology. Theek hai? Wo jo bhi hai percentage. Almost physics and chemistry are equal. So ab aapne पैटर्न क्या है हमारा कि एमसीक्यूज असर्शन रीजन एंड केस स्टडी टाइप ऑफ केस स्टडी तीनों का एक एक होगा फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो तीनों का वन वन केस स्टडी क्वेश्चन होगा उसमें बाकी असर्शन रीजन है एंड एमसीक्यूज आर सो मेनी एमसीक्यूज ठीक है तो यहाँ पे क्योंकि हमारा टेस्ट 7 मार्क्स का ही था आई केप्ट ओनली 3 क्वेश्चन इन द केस स्टडी पैसेज अदरवाइज इन द पेपर यू विल हैव 5 क्वेश्चन बेस्ड ऑन केस स्टडी पैसेज राइट And one thing more, there is no internal choice. जितने questions दिए आपको करने ठीक है board का जो sample paper आया उसमें बहुत सारे internal choices given, but don't go after that. In the school you won't be given any choice. Even 10th class is not getting any internal choice. देख लेते हैं चलिए फर्स्ट पैराग्राफ इज केस स्टडी राकेश विद हिज इंटेंशन टू विन इन द इंटरनेशनल स्पोर्ट्स प्रैक्टिस्ड हाई जंप एवरी डे फॉर अबाउट अ मंथ ही पार्टिसिपेटेड एंड वन फर्स्ट पोजीशन इन द इंटरनेशनल स्पोर्ट्स क्वेश्चंस आर व्हाई डज एन एथलीट रन सर्टेन डिस्टेंस बिफोर टेकिंग अ लॉन्ग जंप ऑप्शंस आर टू गेन मोमेंटम inertia of direction to estimate the area around to check the track to gain momentum dekho aapke mind mein first option aati hogi inertia ki but since here inertia direction is given to confuse you to iska matlab inertia wala option diya hi nahi hoga agar inertia of motion hota to fir wo theek hota but inertia direction is not valid here so we will be mentioning another we will be checking another option ye to galat hai to check the track ye bhi nahi hai to check the area around ye bhi nahi hai ye to aise hi aapko distract karne ke liye hai so the answer is to gain momentum you know yahan pe ye jaisa fan hai we switch off the fan rotating fan the blades keep on moving for some time hum kehte hain because of inertia direction it happens but momentum bhi to gain kar li hai na wo cheez bhi applicable hoti hai so to gain momentum also they have gained momentum so that's why the blades keep on rotating for some time ye bhi valid hai right so answer was a part to gain momentum second is long jump depends on distance through which he comes running shoes he is wearing length of jump area none of these yes distance through which aapne karke dekha hoga अगर आप यहीं से एक दो स्टेप लेके जंप ले लो तो यू वॉन्ट बी एबल टू टेक अ लॉन्गर जंप बट अगर आप काफी डिस्टेंस रन करके आओ तो उतना ही मोमेंटम आपकी बॉडी में ज्यादा मिलेगा एंड इट विल हेल्प यू इन टेकिंग अ लॉन्गर जंप तो जितना डिस्टेंस रन करके आएंगे उतनी हमारी बॉडी की स्पीड ज्यादा हो सकती है उससे वो लॉन्ग जंप ज्यादा ले सकती है ठीक है शूज के ऊपर डिपेंड नहीं करता लेंथ और जंप एरिया पे भी डिपेंड नहीं करता वो तो जितना एरिया वो जितना मर्जी हो आपने तो जहां तक जाना है आपकी बॉडी पे डिपेंड करता है द लॉ इन्वॉल्व्ड इज न्यूटन्स फर्स्ट सेकंड थर्ड नन ऑफ दीज व्हिच लॉ इज दिस फर्स्ट लॉ अब यहाँ पे फर्स्ट लॉ अनडाउटेडली है इनर्शिया का कॉन्सेप्ट तो है बट डायरेक्शन का नहीं था ही इज नॉट चेंजिंग डायरेक्शन व्हेन ही इज रनिंग तो इसलिए न्यूटन्स फर्स्ट लॉ इज इंडीड एप्लीकेबल
Another example of this law is carom coin experiment, shockers in vehicles, walking rockets. तो इसी फर्स्ट लॉ का एक और एग्जांपल इनमें से कौन सा है, कैरम कॉइन्स एक्सपेरिमेंट, शॉकर इन व्हीकल, किस पे बेस्ड है? शॉकर्स इन व्हीकल्स आर बेस्ड ऑन विच लॉ? वो सेकंड लॉ पे बेस्ड है, वॉकिंग थर्ड, रॉकेट्स थर्ड लॉ पे बेस्ड, तो वो नहीं हो सकता. आफ्टर दैट फिफ्थ क्वेश्चन इज An impulsive force of 100 Newton acts on a body for 1 second. What is the change in its linear momentum? Impulsive force मतलब force ही लग रहा है बस, ठीक है? 100 Newton का it is acting, 100 Newton का force है acting for a time of 1 second. What is the change in momentum? ठीक है? What is the change in momentum here? Change in momentum. So Newton's second law will be applicable. Divya, what is Newton's second law? Formula kya hai iska? Huh? F is equal to ma bhi hai, baith jao. And force is change in momentum over time bhi hai. Rate of change of momentum ke basis pe. So what we are supposed to find? We are to find change in momentum. So change in momentum will be F into T, cross multiply करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, force into time, force is how much, 100 and time is 1, so the change in momentum is 100 और उसका unit क्या होता है, kg meter per second या फिर impulse का भी होता है, Newton second भी लिख सकते हो आप इसको. We had discussed ना कि impulse और momentum का unit same होता है. So they have given Newton second, no problem. Newton second or kg meter per second एक ही बात है, ठीक है? Newton second and kg meter per second, one and the same thing. Because Newton second impulse का unit है और kg meter per second momentum का. और since impulse and momentum are equivalent, impulse is change in momentum, तो इसलिए इनका unit भी same होता है. Sixth है, 1 kg weight is how many newton? 9.8, 980, 1000, 10^5. Yes, ये हमने already value की हुई है. Kg weight is 9.8 newton. Ashna, what is 1 kg weight? Kg weight है क्या? किसका unit है? किसी को आता है? Anyone? Kg weight दिख कितनी? किसका unit है? Kg weight. फोर्स का ही तो है. केजी वेट एंड न्यूटन बोथ आर यूनिट्स ऑफ फोर्स, बट द डिफरेंस इज न्यूटन इज एब्सोल्यूट यूनिट ऑफ फोर्स एंड केजी वेट इज ग्रेविटेशनल यूनिट ऑफ फोर्स. आपको अलग से करवाए थे ना, एब्सोल्यूट कौन कौन से हैं, न्यूटन एंड डाइन, और ग्रेविटेशनल कौन से, केजी वेट एंड ग्राम वेट. फिर हमने उनमें रिलेशन किया था, वहां पे हमने ये पढ़ा था कि 1 kg वेट इज 9.8 न्यूटन and 1 gram weight is 980 dyne. Got this? Okay. Seventh question is assertion reason type. Assertion. A particle of mass m moving with velocity v strikes a stationary particle of mass 2m and sticks to it. देखते हैं situation क्या है पहले. This is a numerical based on conservation of momentum. लिखो सभी, अपनी copy पे लिखिए. A particle of mass m moving with velocity v, yeah, situation, particle of mass m moving with velocity v strikes a stationary particle of mass 2m. एक stationary particle है जो rest पे पड़ा है, इसका double mass है, इसका मतलब rest पे पड़ा है, speed zero है. And sticks to it, the speed of combined object will be v by 3. After the collision, ये stick कर जाती है और दोनों combined velocity से move करते हैं और वो कह रहे हैं combined velocity है v by 3. ये आपका
असर्शन, रीजन लिखा आपने, अ पार्टिकल ऑफ मास एम मूविंग विद अ वेलोसिटी वी स्ट्राइक्स अ स्टेशनरी पार्टिकल ऑफ मास टू एम, स्ट्राइक्स अ स्टेशनरी पार्टिकल ऑफ मास टू एम, एंड स्टिक्स टू इट, एंड स्टिक्स टू इट. The speed of combined object will be v by 3. The speed of combined object will be v by 3. Reason. Law of conservation of momentum is not applicable. They are saying ki law of conservation of momentum is not applicable. Let us check it out. Ki jab humne speed nikalni hai, to law of conservation of momentum hum apply karenge ki nahi karenge? Of course karenge. इनिशियल मतलब बिफोर कोलिजन आफ्टर कोलिजन मोमेंटम सेम होगी हमारी, ठीक है. दीज आर इंटरनल फोर्सेस ओनली, कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है, एक बॉल दूसरे से स्ट्राइक कर रही है, ठीक है. तो इनिशियल मोमेंटम बिफोर कोलिजन कितनी है, मोमेंटम ऑफ दिस बॉल और ये स्टेशनरी ऑब्जेक्ट की मोमेंटम तो जीरो है. तो इनिशियल मोमेंटम ऑफ द सिस्टम इज ओनली एम वी. किसको ये पॉइंट समझ में नहीं आया, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी. तो वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, इफ द पार्टिकल इज एट रेस्ट इट इज नॉट हैविंग एनी वेलोसिटी, तो उसकी कोई मोमेंटम भी नहीं है, ये रेस्ट पे इसकी कोई मोमेंटम नहीं है. तो इसका मतलब मोमेंटम सिर्फ फर्स्ट ऑब्जेक्ट की थी, वो है एम, सेकेंड की जीरो बिकॉज इट इज एट रेस्ट. अब आफ्टर द कोलिजन व्हाट इज द फाइनल मोमेंटम, मास इनटू वेलोसिटी. मास कितना है, 3m हो गया ना m r 2m, और कंबाइंड वेलोसिटी हमने चेक करनी है कितनी आती की नहीं, तो अभी उसको v ले लेते हैं. ये स्मॉल v था, इसको कैपिटल v ले लो. लेट अस फाइंड इट आउट. वो कहते हैं कि इतनी वेलोसिटी से जाएगा, चेक करते हैं कि ठीक कह रहे हैं कि नहीं गए. सो अकॉर्डिंग टू कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, इनिशियल मोमेंटम इज इक्वल टू फाइनल मोमेंटम, एम वी इज इक्वल टू 3mv. m कैंसिल आउट हो गया, so what is your capital V, that is V by 3. so assertion is true, reason is false. so आपका answer क्या था, C was your answer, assertion true, reason false. so assertion देखिए एक numerical है, it's a complete numerical in itself. and yes, to find the final speed of combined object we have to use law of conservation of momentum. so law of conservation of momentum is applicable here, it is applicable here. so this was about your test, theek hai. aur kai bachcho ne test nahi diya hai. today we are going to revise the concept of uniform circular motion. यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन आई थिंक आपको ज्यादा वो उसकी प्रैक्टिस नहीं है, सो लेट अस रिवाइज दिस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक टुडे. एंगुलर स्पीड कैसे निकालते हैं न्यूमेरिकल्स में, ठीक है, वो करते हैं. कौन बताएगा व्हाट इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, व्हाट इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, हु विल टेल. सर्कुलर तो ओके है, सर्कुलर मीन्स व्हेन एन ऑब्जेक्ट मूव्स इन अ सर्कल. यूनिफॉर्म का मतलब क्या है, सेम. हाँ नहीं, ये नहीं बोलेंगे इंटरवल ऑफ टाइम. सो व्हेन एन ऑब्जेक्ट मूव्स इन अ सर्कुलर पाथ विद सेम स्पीड, यूनिफॉर्म स्पीड, जब उसकी स्पीड चेंज नहीं हो रही, कॉन्स्टेंट स्पीड से जा रहा है, तो इसका मतलब उसकी मोशन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ठीक है. The definition is clear. When an object moves in a circle with uniform speed, so what are the characteristics of uniform circular motion? Speed is uniform. What about velocity? Velocity is varying. Velocity is not uniform. And what about acceleration? Motion is accelerated because velocity is changing. Or acceleration kya hota hai? Rate of change of velocity. If velocity is changing, the motion is going to be accelerated. अगर वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही होती तो हमारी एक्सेलेरेशन जीरो होती.
व्हाट दिस? ओके, अब आप सीधे बैठो। अब ये बताइए कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, हैव यू हर्ड अबाउट दिस? आई टोल्ड यू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन इज द एक्सेलरेशन नेसेसरी फॉर एन ऑब्जेक्ट टू मूव इन अ सर्कल। अब मून अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, तो इसको कौन दे रहा है सेंट्रीपिटल फोर्स, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कौन दे रहा है? ग्रेविटेशनल। अगर उनमें ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं रहे तो मून क्या होगा? मून जो है अर्थ के अंदर भी गिर सकता है, ठीक है, इसको सेंट्रीपिटल फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स से प्रोवाइड हो रहा है। सेम वे व्हेन इलेक्ट्रॉन्स आर रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस, हु इज गिविंग अस गिविंग इट सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन, वो दे रहा है। आप भी जब साइकिल चलाते हो सर्कल में, इलेक्ट्रॉन्स और न्यूक्लियस, न्यूक्लियस पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन्स आर नेगेटिवली चार्ज, तो देर इज फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन दीज टू, और ये उनको सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन देता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन इज एबल टू मूव इन अ सर्कुलर पाथ। व्हाट इट? और जब आप साइकिलिंग करते हो इन अ साइकिल अलोंग अ सर्कुलर पाथ, तो आप अपने आप को टिल्ट कर लेते हो ऐसे थोड़ा सा, यू टिल्ट योर साइकिल सो एज टू प्रोवाइड योर सेल्फ द नेसेसरी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो आप अपने आप को टिल्ट इसलिए करते हो कि आपको वो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन मिले। एंड माई क्वेश्चन इज, इफ यू स्टॉप पेडलिंग विल यू कम टू अ स्टॉप लाइक दिस? हाँ, यू विल गो स्ट्रेट, बिकॉज वेलोसिटी एट एनी पॉइंट आई टोल्ड यू इज गिवन बाय टेंजेंट एट दैट पॉइंट। तो जब आपको सेंट्रीपिटल फोर्स मिलना बंद हो गया, आपने पेडलिंग से अपने आप को फोर्स दे रहे थे, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दे रहे थे, जब आपने पेडलिंग की स्टॉप कर दी, आपको सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन मिलनी बंद हो गई है, यू नो मोर विल बी मूविंग इन अ सर्कुलर पाथ नाउ, यू विल गो अलोंग अ स्ट्रेट पाथ, ठीक है, नाउ यू विल स्टार्ट गोइंग अलोंग अ स्ट्रेट पाथ, इज दैट ओके? अब हम कुछ डेफिनेशंस कर लेते हैं। एग्जांपल हमने किए थे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के, मोशन ऑफ फैन एट अ पर्टिकुलर स्पीड, मोशन ऑफ हैंड्स ऑफ अ क्लॉक, मोशन ऑफ मून अराउंड द अर्थ, मोशन ऑफ अर्थ अराउंड द सन, ऑल दीज आर एग्जांपल्स ऑफ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ठीक है। नाउ वी कम टू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, कौन बताएगा? व्हाट इज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और ऑल्सो कॉल्ड एंगल सिंपली? What is angular displacement or angle? Angular displacement is also called angle, theta. So I told you if any object is moving along a circular path of radius r, then if it goes from point P to Q, then it will make, it will subtend an angle of theta at the center. Length of the arc is L suppose, then formula क्या था आपको मैंने बताया था, theta is L by R. इसी ये definition है angular displacement की, इसको simply angle भी कहते हैं। So angular displacement is defined as the ratio of length of arc to radius of the circle. बस formula को words में बोल दिया। This is very basic formula of mathematics. Yes, Harmeet. Harmeet, you raise hand, you want to ask something? Harmeet, yes, Harmeet, you wanted to ask something? Okay, definition clear? Angle, angular displacement kya hota hai? Length of arc to radius of the circle. Unit kya hai iska? What is the unit? यूनिट क्या एंगल का? रेडियन, एंड इट्स नॉट नेम्ड आफ्टर अ साइंटिस्ट, सो स्मॉल लेटर, और वी यूज अ सिंबल आर ए डी फॉर दैट। रेडियन के लिए आर ए डी लिखते हैं, अकेला आर नहीं लिखते, ठीक है। रेडियन इज द स्टैंडर्ड यूनिट, बट यू नो कि एंगल यूजुअली डिग्रीज में दिया होता है, आपने अभी तक डिग्री सुना होगा, 0 डिग्री, 45 डिग्री, तो ये रेडियन अगर डिग्री में दिया तो रेडियन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, लिख लो वो फॉर्मूला। If the angle is given in degrees, we can convert it into radian. 1 degree is pi by 180 radian. You will multiply with pi by 180. You will multiply with pi by 180. 1 degree.
पाई बताइए आपका 3.14, पाई बाय 180 से आप इसको रेडियन में कन्वर्ट कर सकते। ठीक है, देन वी कम टू एंगुलर। अच्छा ये भी बता सकते हो, कैन यू टेल मी व्हाट इज द टोटल एंगल सबटेंडेड एट द सेंटर ऑफ अ सर्कल। कंप्लीट कितना एंगल होता है सर्कल के साथ? 360 डिग्री। अब उसको आप रेडियन में कन्वर्ट करो, यूज दिस फॉर्मूला, 360 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करिए। हाउ विल यू डू? टू पाई रेडियन, तो 360 डिग्री है, टू पाई रेडियन। वो तो अकॉर्डिंगली दिया होगा, एक ही ट्रू होगा, ऐसे नहीं देंगे आपको। वैसे भी आप निकाल सकते हो, अगर हमने पूरा एंगल निकालना है तो पूरी लेंथ लेंगे सर्कल की, वो कितनी होती है? 2πr, 2πr ओवर r, r r कैंसिल हो जाएगा, 2π आ जाएगा, यहां से भी निकल जाएगा। ठीक है, यू कैन कैलकुलेट टोटल एंगल यूजिंग दिस फॉर्मूला आल्सो। तो याद रखिए 360 डिग्री तो आपको पता ही था, 2π भी पता चल गया कि 2π रेडियन। व्हाट दिस, चलिए अब आते हैं एंगुलर वेलोसिटी पे। व्हाट इज द सिंबल ऑफ एंगुलर वेलोसिटी? ओमेगा, याद है ओमेगा, डब्ल्यू जैसा। दिस इज द सिंबल ऑफ एंगुलर वेलोसिटी, सब कुछ करवाया हुआ है आपको, याद भूल गया आपको। एंगुलर वेलोसिटी, अब वेलोसिटी क्या होती है? सिंपल वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट। सो व्हाट इज एंगुलर वेलोसिटी? रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो वेलोसिटी थी डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम, एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। सेम वे इट विल बी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ओवर टाइम। तो फॉर्मूला क्या बना आपका एंगुलर वेलोसिटी का? थीटा बाय टी, एंगल ओवर टाइम। ये फॉर्मूला तो पता था, टुडे आई एम गोइंग टू टेल यू टू न्यू एक्सप्रेशंस। पहले ये देख लो आपके माइंड में फिक्स है ना, ये यूनिट क्या है ओमेगा का? इसका क्या है? रेडियन। इसका क्या है? सेकंड। तो क्या बना? रेडियन पर सेकंड। सो द यूनिट ऑफ एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर स्पीड इज रेडियन पर सेकंड, ये स्टैंडर्ड यूनिट है। ठीक है, दिस इज रेडियन पर सेकेंड, क्लियर। चलिए अब हम कैलकुलेट करते हैं, अगर हम एक कंप्लीट सर्कल लेते हैं, फॉर कंप्लीट सर्कल व्हाट इज द टाइम टेकन टू कंप्लीट वन राउंड? टाइम पीरियड कहते हैं उसको, टाइम टेकन टू कंप्लीट वन राउंड इज कॉल्ड टाइम पीरियड। व्हाट इज द टोटल एंगल सबटेंडेड एट द सेंटर? अभी हमने देखा रेडियन में, रेडियन में 2π, रेडियन में 2π था ना, तो कितना हो गया? ओमेगा इज 2π/T, नोट कर लीजिए ये फॉर्मूला, वेयर टी इज टाइम पीरियड। तो ओमेगा का एक और फॉर्मूला ये वाला, आप उठ जाओ यहां से, उठो यहां, आप उधर चलो जाओ। तो इस पर रख दो, आप जो कर रहे हो मैं देख रही हूं, इधर आ जाओ। ये भी दे दो। सो नोट डाउन दिस फॉर्मूला, टाइम पीरियड पता हो तो आप किसी की भी एंगुलर वेलोसिटी निकाल सकते हो। लेट अस डू वन न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन दिस फॉर्मूला। हाँ, इसके साथ ही एक और फॉर्मूला कर लो, फ्रीक्वेंसी पता है आपको? फ्रीक्वेंसी क्या होती है? नंबर ऑफ राउंड्स कंप्लीटेड इन 1 सेकेंड, लिखो फ्रीक्वेंसी। टाइम पीरियड अभी मैंने बताया, व्हाट इज टाइम पीरियड? टाइम टेकन टू कंप्लीट वन राउंड, दोनों की डेफिनेशन लिख लो। टाइम पीरियड की लिखो टाइम टेकन टू कंप्लीट वन राउंड, टाइम टेकन टू कंप्लीट वन राउंड is for time period and be denoted by capital T. हाँ, इसके बाद जरा पहले टाइम पीरियड लिख लो। टाइम टेकन टू कंप्लीट वन राउंड इज कॉल्ड टाइम पीरियड,
Now write the definition of frequency. It is number of rounds. It is number of rounds completed in 1 second. Number of rounds completed in 1 second. Number of rounds completed in 1 second is called frequency. And iska unit pata hi hoga, hertz hota hai iska unit. Frequency and time period are related to each other like this. Kiya hua hai 8th mein aapne. Frequency is our simple pendulum ke questions mein karte the ye aap. Frequency is 1 over time period. ठीक है, तो अब देखो ये ओमेगा है 2 पाई बाय टी. कैन यू राइट इट 2 पाई मल्टीप्लाइड बाय 1 बाय टी? इसको अलग कर सकते हैं. नाउ व्हाट इज 1 बाय टी? एफ. सो दिस इज अनदर फॉर्मूला ऑफ एंगुलर वेलोसिटी, 2 पाई एफ भी हो. तो आई टोल्ड यू कि मैंने आज आपको दो फॉर्मूले नए बताने हैं, तो ये यस ओमेगा के. ठीक है, अगर फ्रीक्वेंसी गिवन है तो आप ये यूज कर लो, टाइम पीरियड गिवन है तो वो यूज कर लो, अगर एंगल गिवन है तो ये वाला यूज कर लो. ठीक है, चलिए लेट अस डू अ क्वेश्चन नाउ. कैलकुलेट द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ, कैलकुलेट द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ सेकेंड्स हैंड ऑफ अ वॉच. सेकेंड्स हैंड, तीन हैंड्स होती है ना, मिनट हैंड, आवर हैंड, सेकेंड हैंड. तो सेकेंड्स हैंड की एंगुलर स्पीड, एंगुलर वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है. कैलकुलेट द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ सेकेंड्स हैंड ऑफ अ वॉच. सेकेंड्स हैंड, चलिए कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे? सेकेंड्स हैंड का टाइम पीरियड पता है आपको? कितने टाइम में एक राउंड कंप्लीट करती है सेकेंड हैंड? 60 सेकेंड में. सेकेंड हैंड कंप्लीट्स वन राउंड इन 60 सेकेंड. बस आपका टाइम पीरियड बताना चाहिए. जस्ट पुट इन द फॉर्मूला नाउ. तो ये आंसर इज 5/30 एंड द यूनिट ऑफ ओमेगा इज रेडियन पर सेकेंड. तो आप ऐसे छोटे छोटे न्यूमेरिकल कर सकते हो यूजिंग दिस फॉर्मूला. ओमेगा इज 2π/ so it comes out to be π/30 radian per second. ठीक है, कल और भी करेंगे इसके questions हम. If any doubt is there, you can ask.